एक दिन एक छोटा सा खरगोश जंगल के किनारे पानी पीने गया। वहां एक देसी डॉग पहले से ही था। दोनों पहले थोड़ा घबराए, लेकिन जब खरगोश ने देखा कि डॉग उससे कुछ नहीं कह रहा, तो वो आराम से पानी पीने लगा। देसी डॉग ने खरगोश को बोला, तू छोटा है लेकिन बहुत हिम्मत वाला है। खरगोश ने मुस्कुराकर बोला, और तू दिखने में भले ही दरवाना हो, पर दिल से अच्छा लगता है। सब्सक्राइब माय YouTube चैनल